अस्सलामुअलैकुम। इब्तिदा अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। मेरा नाम सैयद ग़ुलाम दस्तगीर। आज जो मैं टॉपिक लेके आया वो ये सिरप, पल्मोनल सिरप है। ये बलगमी खांसी के लिए बहुत मुफीद सिरप है। तो अक्सर लोगों को इसका इस्तेमाल नहीं पता है। इस्तेमाल इसका इस तरह करना चाहिए कि आधा गिलास नीम गर्म पानी में 2 चम्मच इसके मिक्स करके फिर आप पिएँ, या सिरप पीने के बाद ऊपर से पानी पी लें आप। और ख़ास तौर पे इसको रात में इस्तेमाल करें, क्योंकि इसको पीने से ग़ुनूदगी हो सकती है। और छोटे बच्चों को बहुत एहतियात से सिरप देना चाहिए। पल्मोनल सिरप CCL कंपनी का सिरप है, बहुत पुराना सिरप है। ये प्राइस अब इसकी 95 हो गई है। तो ये सिरप बहुत मुफीद है खांसी के लिए, ख़ास तौर पर बलगमी खांसी के लिए। और स्पेशल बच्चों में थोड़ा एहतियात से इस्तेमाल करें, क्योंकि इसमें ग़ुनूदगी हो सकती है बच्चों को। अगर आपको मेरी इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आए तो मेरा चैनल लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। अल्लाह ताला आपका हामिद और नासिर है।